हेलो माय डियर चिल्ड्रन, दिस इज एल के त्रिपाठी फ्रॉम एलपीएम पब्लिक स्कूल गोलाबाजार गोरखपुर। माय डियर स्टूडेंट्स, एज वी हैव बीन स्टडिंग चैप्टर फर्स्ट ऑफ हिस्ट्री, दैट इज व्हेन, वेयर एंड हाउ। इन दिस सीक्वेंस वी हैव टू टॉक अबाउट इंडियन नेशनलिस्ट टूडे। व्हाट वॉज इंडियन नेशनलिस्ट, लेट्स टॉक। इन दिस बुक वी शैल फ्रीक्वेंटली कम अक्रॉस द टर्म नेशनलिस्ट। Essentially, this term signifies love for the nation. In the context of a country under the rule of some other country, reflects a strong desire to get independence from foreign rule. The revolt of 1857, as we shall read later, was the first great expression of Indian nationalism. Indian nationalism means the horrible activities of the British made bound the Indian people to think about nationalism. And the nationalism came in the mind of the Indian society after facing many ups and downs in the field of architecture, or in the field of social status, exploitative policy of the British, and so many reasons were there. So the revolt of 1857, हम जो बाद में देखेंगे, ये फर्स्ट, ये बहुत बड़ा एक्सप्रेशन था इंडियन सोसाइटी में, इंडियन नेशनलिज्म में। दिस रिवोल्ट शाय नंबर ऑफ प्रोविंशियल रूलर्स ऑफ इंडिया सपोर्टेड बाय देयर पीपल एज वेल एज सिपाहीज और इंडियन सोल्जर्स इन द ब्रिटिश आर्मी। सिपाहीज was known as the soldiers in the British army, especially who were the Indian people. These soldiers were known the Sipahi. Rebels against colonial rule. The Sipahis and other freedom fighters started revolt against the British after harassable treatment against the Indian people. Though the revolt was suppressed, it made the people living in different regions of India realize that if they stood united, it was possible to overthrow the British. When revolt of 1857 started, it was crushed and suppressed by the British forces. Because this revolt could not take place at the same time in each corner or each part of the country. Reason why this revolt occurred, that's why it became easy for the British troops to suppress or crush the revolt. If it would have started in all part of the country at the same time, so it was difficult for the British to suppress the revolt, and India would have become free very early. So the concept of India as a nation and Indians as a people, a united country and not just a collection of smaller provinces and local identities took shape. In a last chapter of the book, we shall read in detail about Indian nationalism and how it paved the way for the growth of the freedom struggle. जब last का chapter आएगा तो हम उसमें इंडियन स्ट्रगल, फ्रीडम स्ट्रगल को हम अच्छी तरह से पढ़ पाएंगे
कि कैसे फ्रीडम स्ट्रगल को जो है ये ग्रो किया, कैसे इंडिपेंडेंस हमको मिली ब्रिटिश रूल से, ब्रिटिश कॉलोनी से। इकोनॉमिक चेंजेस, द मोस्ट स्ट्राइकिंग इकोनॉमिक चेंज ड्यूरिंग द ब्रिटिश पीरियड केम इन द लैंड रेवेन्यू सिस्टम। ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल ब्रिटिश ऑफिसर्स वेंट अराउंड सर्वेइंग द कंट्री साइड एंड फिक्सिंग द लैंड रेवेन्यू। लैंड रेवेन्यू वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम फॉर द गवर्नमेंट। दो द लैंड रेवेन्यू अरेंजमेंट मेड बाय द ब्रिटिश डिफॉल्ट इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री टू कलेक्ट द टैक्सेस फ्रॉम द इंडियन फार्मर्स पीजेंट्स, दे इम्पोज हाई लैंड रेवेन्यू एंड दिस वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम ऑफ द ब्रिटिश। सो revenue was fixed at very high rate. This led to extreme hardship, frequent famines, peasants' migrations and rebellions across the Indian subcontinent. इस तरह की जो है शोषित नीति जो है ब्रिटिश का भारतीयों को मजबूर कर दी एक कठिन जीवन जीने के लिए। ऊपर से फेमाइन जो समय समय पर अक्सर आपदा आती रहती थी, बाढ़ है, सूखा है, बीमारी है, और दिस मेट बाउंड ऑल द इंडियन पीजेंट्स फॉर देयर माइग्रेशन अक्रॉस द इंडियन सब कॉन्टिनेंट। नतीजा ये हुआ कि देश छोड़ छोड़ करके लोग दूर दूसरे देशों में जा कर के अपनी रोजी रोटी की तलाश में जाते रहे। ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड द प्री एग्जिस्टिंग पैटर्न्स ऑफ ट्रेड आल्सो अंडरवेंट मेनी चेंजेस। नॉट ओनली दैट, ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड आवर मैनुअल स्किल प्री एग्जिस्टिंग पैटर्न्स, जो पहले से हमारे पास जो तरीका था रोजी रोजगार का, काम करने का, वो सारा धीरे धीरे बदलता गया, ख़त्म होता गया। When British traders came to India, they bought spices, calicos and fine cotton cloths and sold them in England. जब British traders भारत में आए तो उन्होंने यहाँ से स्पाइसेस लिया, कैलिकोज लिया, जो अच्छे कॉटन के कपड़े थे उसको लिया, एंड दे सोल्ड ऑल दिस थिंग्स इन इंग्लैंड। दीज वेयर यूजुअली पेड फॉर इन बुलियन और सिल्वर। लेटर मेनी पीजेंट्स वेयर forced to cultivate opium, which the British sent to China in lieu of tea. बाद में बहुत सारे पीजेंट्स को फोर्स किया गया ओपियम, ओपियम होती है टॉक्सिक क्रॉप होती है, जिसको हम हिंदी में या ये उर्दू शब्द है अफीम कह सकते हैं, अफीम की खेती। ये एक नशीला पदार्थ है, इसका अब इस समय जो है मॉडर्न टाइम में इसकी खेती करना बैंड है। कहीं कहीं इसकी खेती की जाती है जहाँ से परमिशन है, जैसे कश्मीर के इलाके में, फिर से उधर जो है गुजरात के पाकिस्तान के बॉर्डर पर, और इधर कुछ यूपी के भी कुछ साइड में, जैसे गाजीपुर वगैरह में इसकी खेती की जाती है। और इसको चाइना
भेजा जाने लगा चाय के बदले, इन लिव ऑफ टी, चाइना से टी आता था और ये ओपियम को जो है चाइना भेजा जाने लगा। ये टॉक्सिक है, टॉक्सिक क्रॉप है, इससे बहुत ही नशा होता है खाने के बाद आदमी को। वेन इंडिया बिकेम ए फुल फ्लेज कॉलोनी द एक्सपोर्टेड सी एक्सपोर्टेड रॉ मटेरियल्स लाइक जूट एंड कॉटन टू इंग्लैंड वी फेड ब्रिटिश फैक्ट्रीज इन स्कॉटलैंड एंड मैनचेस्टर। दीज फिनिश गुड्स वेयर देन सोल्ड बैक टू इंडिया एट मच हायर प्राइसेस देन दोज एट विच रॉ मटेरियल्स वेयर बॉट फ्रॉम इंडिया। कह सकते हैं कि जो भी सामान वो इंडिया से लेते थे, खरीदते थे, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिलती थी जो विश्व में कहीं नहीं मिलती थी, और कॉलोनी होने के नाते वो फोर्सफुली कम दामों पर हमारे सामान जैसे सिल्क है, फाइन काटन है, कैलकोज है, गोल्ड है, स्पाइसेस हैं, ये खरीदते थे और ये सारा रॉ मटेरियल इंग्लैंड भेजते थे और वहाँ से तैयार करके फिर वापस इंडिया भेजते थे और इसको बहुत हाई दाम पर यहाँ पर बेच देते थे। ओवरऑल ट्रेड विच वाज इन फेवर ऑफ इंडिया एट द बिगिनिंग ऑफ द पीरियड बिकेम वेरी अनफेवरेबल फॉर द कंट्री। ओवरऑल ट्रेड जो था वो कह सकते हैं वो भारत के जो पक्ष में था शुरू में, और वो अनफेवरेबल होता गया अपने देश में, क्योंकि ब्रिटिश ले जा करके इन सामानों को तैयार करते और पुनः भारत में ला करके इसको बहुत हाई रेट पर बेच देते। अनदर स्ट्राइकिंग चेंज वाज द डिस्ट्रक्शन ऑफ ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज सच एज वीविंग, पोटरी, आयरन स्मेल्टिंग, ब्रास वर्क्स एक्सेट्रा। दे वेर डिस्ट्रॉयड सिंस दे ऑफन पोज्ड ए चैलेंज टू ब्रिटिश ट्रेड एंड मैन्युफैक्चरिंग। दिस फेनोमेना केम टू बी नोन एज डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। ग्रेजुअली द इंडस्ट्रियलाइजेशन ऑफ इंडिया बिगेन इन द लेटर हाफ ऑफ द 19th सेंचुरी फॉलोइंग ए स्लू ऑफ एफर्ट्स मेड बाई द लाइक्स ऑफ JRD टाटा एंड अदर्स। धीरे धीरे इंडिया में जो है 19th सेंचुरी के आधे मध्य में जो है ये यहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुआ और धीरे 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 JRD टाटा और अन्य के प्रयास से, एफर्ट से ये भारत में स्थापित हुआ। अब हम देखते हैं जो कल्चरल चेंजेस, कल्चरल चेंजेस किस तरह से आकर किया हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। वी हैव सीन इन प्रीवियस क्लासेस स्पेशली विथ रेफरेंसेस टू द मुगल्स हाउ न्यू सेट्स ऑफ पीपल ब्रिंग इन देयर कल्चरल प्रैक्टिसेस विच इंटरैक्ट विद द एग्जिस्टिंग कल्चरल प्रैक्टिसेस। दिस ऑफन रिजल्ट्स इन ए टोटली न्यू कल्चर। दिस चेंज वॉज ऑल्सो विटनेस ड्यूरिंग द कॉलोनियल पीरियड इन मैनी एस्पेक्ट्स ऑफ इंडियन कल्चर। आर्ट, आर्किटेक्चर, लैंग्वेज, लिटरेचर एंड इन फैक्ट इवन द वे इंडियंस ड्रेस चेंज कंसिडरेबली ड्यूरिंग दिस पीरियड। वी शैल रीड मोर ऑन दिस इन ए सेपरेट चैप्टर। इन द फील्ड ऑफ आर्किटेक्चर द सिटी ऑफ न्यू दिल्ली स्पेशली वाट इज नोन एज लुटियंस दिल्ली इज ए गुड एग्जाम्पल ऑफ
colonial architecture, which was a mixture of Indian and European style. Similarly, in the area of art, the Bengal school is a good example where Indian themes were expressed through Western styles. In the area of literature, Indian writings in England, which is now very popular around the world, began during this period. Now, social and culture, social changes. Some of the important social changes that took place during this period were around the issues of caste system, tribal societies, and treatment of women. We shall read about them in detail in a later chapter. Caste barriers among the Hindus began to grow weak during the colonial period due to a widespread reform movement led by Raja Ram Mohan Roy, Dayanand Saraswati, Ishwar Chand Vidyasagar, etc. And some significant legislations by the government that extended support to it. A lot of efforts were also made to improve the conditions of women. The banning of sati, the encouragement of widow remarriage, framing of legislations to prevent child marriage, and regulations to educate the girl child were some important developments in this area. Tribal societies witnessed dramatic changes during this period. The most important change was an effort to integrate them into mainstream society. The second important set of social changes occurred with changes in the educational system. The British required a large number of people who could run different levels of administration. They therefore made a serious effort to overhaul the traditional system of education. Eventually, it led to the birth of the English educated middle class of India, which not only produced bureaucrats and administrators as the service of the British rulers, but also some of the outstanding leaders of the Indian national movement, about whom we shall read later. So, no doubt about that, different types of changes came to Indian society during the British colony, and later on, seeing the horrible condition of British over the Indians, people thought about the nationalism. As a result, later on we became independent. Next, we shall discuss in next video. Till then, thank you.